नमस्कार दोस्तों। बारिश के मौसम बहुत ही अच्छे से जमकर चल रही है और खासकर बच्चों को तो बहुत ही पसंद होती है बारिश। मगर साथ-साथ कुछ बीमारियां भी लेकर आती है फ्री में। तो इन सब से बचने के लिए आज हम बनाएंगे इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा। तो आइए मानल्स कॉर्नर में आप सबका स्वागत है। तो ये सब हमने आपको चीज़ें जो लिख कर दी है वो सब आप ले लेंगे। तो साथ में हमने ये पुदीने के पत्ते, तुलसी के पत्ते, नींबू, हल्दी, काली मिर्च, दालचीनी, लौंग, अजवाइन और अदरक का टुकड़ा ले लिया है। तो सबसे पहले हम लौंग, काली मिर्च, दालचीनी और अदरक को थोड़ा कूट लेंगे। दोस्तों, अगर आपके पास इनमें से कोई 1 से 2 चीज़ ना हो, तो भी आपका काम चल सकता है। तो इन सबको हम पहले कूट लेंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर कीजिएगा। तो साथ में हम अजवाइन, हल्दी और पुदीने के जो पत्ते, तुलसी के पत्ते वो हैं, वो इसमें ऐड कर देंगे। दोस्तों, तुलसी और पुदीना हमने घर पर उगा कर रखा है, तो हमने घर से ही ताज़े-ताज़े ले लिए हैं। तो अब सभी चीज़ों को हम अच्छे से कूट लेंगे और तब तक वीडियो को लाइक भी कर देंगे और रिश्तेदारों में शेयर भी कर देंगे। दोस्तों, ये सिर्फ 1-1 कप आप 2-3 दिन पिएँगे, तो आपको ताव, बारिश या सर्दी कुछ नहीं है होता हो सकता। तो आप ज़रूर ये ट्राई कीजिएगा। अब हमने ये सभी चीज़ें अच्छे से कूट ली है, तो एक बर्तन में सभी चीज़ें निकाल लेंगे। आपके घर में जितने भी लोग हो इतना आप कम ज़्यादा बना सकते हैं। अगर 2 लोग हो तो इनसे आप आधी चीज़ें लीजिए और ज़्यादा बनाना है तो थोड़ी ज़्यादा चीज़ें ले सकते हैं। तो अब हम इनमें से जो पानी है वो डालकर अच्छे से निकालेंगे और बर्तन में ले लेंगे। अब हम इनको रखेंगे गैस पर उबालने के लिए। इनको आपने 3 से 4 मिनट तक अच्छे से उबालना है और नींबू अभी हम नहीं डालेंगे। तो पहले हम इनको 3-4 मिनट तक उबालेंगे और साथ में 1 चम्मच नमक भी इसमें ऐड करेंगे। और इसमें अब उबाल आ गया है, तो आँच कर देंगे धीमी और फिर से हम इनको अच्छी तरह उबालेंगे ताकि जो सभी चीज़ें हैं वो अच्छी तरह एक दूसरे में घुल जाए और इनका जो सत्व है वो पानी के अंदर आ जाए। तो अच्छे से ज़रूर उबालिएगा। तो अब गैस की आँच हम कर देंगे धीमी और तब बंद करने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे, आपके घर में अगर संचल पाउडर हो तो वो ज़रूर ऐड कीजिएगा। इनका स्वाद भी बढ़िया आता है और ये कफ को दूर करने भी मदद करता है। और इसमें हम नींबू निचोड़ देंगे साथ ही, क्योंकि फिर इसको छानना है तो दूसरी बार आपको छानने की ज़रूरत ना हो, इसलिए हम नींबू को भी साथ में ऐसे निचोड़ लेंगे। बस इसमें कोई तामझाम भी नहीं है और बहुत ही अच्छी और घर की आयुर्वेदिक दवा जैसा है। तो ज़रूर आप घर वालों को पिलाइएगा और वीडियो पसंद आए तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगा ये काढ़ा बनाने का तरीका। तो इसको अब हम छान लेंगे और थोड़ा इसको गरम-गरम ही पिएँगे हम। गुड बाय दोस्तों।